अरे भाई लोग, थोड़ा खाने को दो रे, पेट में चूहे नाच रहे हैं। अरे भाई, तू प्लेन में कैसे घुस गया? टिकट लेके आया हूँ भाई, फालतू में नहीं। प्लेन के अंदर भीख मांगना अलाउड नहीं है। तुम्हें किसने अंदर आने दिया? टिकट लिया है मैडम, मेरे ढांडे का टाइम है, टाइम खोती मत करो। जो दे न पाए, एक लाइक ही दे दो।